टप्याल में एक जैंट नाका लगाया हुआ था, थाना फिक्स बगवाल और दूसरी पार्टी के साथ में आ गई। तो दौरान नाका एक ट्रक जो कि पंजाब की तरफ से श्रीनगर के लिए आ रहा था, जिसका नंबर PV10EH 5212 था, को नाका पार्टी ने रोका और रोककर उस पर शक होने पर उसको चेक किया गया। तो चेक करने पर उसमें 48 बॉक्सेस जो है वो कोरेक्स के, जिसमें कुल 5760 बॉटल्स कोरेक्स की और कैप्सूल प्रॉक्सीबाम जो कि नशे के लिए वो भी इस्तेमाल किए जाते हैं, वो 38,160 क्वांटिटी में बरामद हुए। और ड्राइवर ट्रक गुरमीत सिंह सन ऑफ गुरमीत सिंह जो कि लुधियाना का रहने वाला है, साथी उसका जो कंडक्टर उसके साथ था, उन दोनों को गिरफ्तार करके बंद हवालात किया गया है और मामला हैजा में कार्रवाई कानूनी पर्चा चाक करके कार्रवाई शुरू की गई हुई है। तो ये पुलिस की ड्रग्स के खिलाफ छेड़ी हुई एक मुहिम का ही एक और कड़ी है, जिसमें काफ़ी, मैं इसको मानूंगा कि काफ़ी अच्छी जो है ये अचीवमेंट हुई है। तो हम पुरजोर कोशिश कर रहे हैं कि नशे को ज़्यादा से ज़्यादा इसको कंट्रोल करें, पकड़ें और इसको समाज को नशामुक्त बना सकें। गुड़गांव से कंसाइनमेंट लोड हुई थी और ये वादी में कश्मीर